लफ्ज़ पे जुबान है हमसे जिक्र हो किनारा जिस जिसम का हो किनारा जिस समुंदर का वो समुंदर अबूर क्या हमसे एक आवाज हुजूर क्या होगा हमसे जिक्र क्या होगा हमसे जी बेटा आप भी पढ़े, आप दुरूद पाक बहुत अच्छा पढ़ रहे थे, ये भी पढ़े हमसे ज़ेरा ज़बरा शदा मदा
का शान तेरी जान तेरी फिर हमसे जिक्र हुजूर क्या होगा हमसे जिक्र असल में पता है क्या, असल में आपकी आदतें भी मैंने खुद खराब की हैं। इतना मैं बुलंद पढ़ चुका हूँ कि अब जब तक ऊपर वाली आवाज ना लगे ना तो ये सुभान अल्लाह ही नहीं कहते, तो ये सुभान राजी नहीं होते। कहते बस वो शादियों उठते लिए आवाज, भाई बंदा किसी वक्त बीमार भी होता है, बंदा किसी वक्त बीमार भी हमसे जिक्र हुजूर क्या होगा हमसे हमसे जिक्र होगा हमने जब खोल के अलहम्द से कुरान देखा हमने जब अलहम्द से खोल के कुरान देखा ताबा वन्नास मुहम्मद का सनाखा देखा फिर हमसे जिक्र हुजूर क्या होगा आपने कहना है, क्या कहना है हुजूर क्या कहना है होगा हुजूर हमसे जिक्र हमसे जिक्र हुजूर क्या होगा हमसे हुजूर क्या जो जले सुन के जिक्र आले नबी जो जले सुन के जिक्र आले नबी उसके चेहरे पे क्या होगा उसके चेहरे पे नूर क्या होगा हमसे हुजूर क्या होगा निगाह लुत्फ़ नबी हो तो नात होती है अताए पंजतनी हो तो नात होती है लबे फुरात से आती हो असतशी सदा बला की तिश्ना नबी हो तो नात होती है खुद अपने खून से करके हुजूर सरे मक्तल नमाज असर पढ़ी हो तो नात
होती है जमीन कर्बला से ये आ रही है सदा हुसैन इब्ने अली को तो नात होती है हमसे